हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं टेक्निकल हिंदी गुरुजी। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है आरएसएम एसएसबी यानी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के छात्रों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत बेसब्री से इंतजार था छात्रों को। एलडीसी की जो भर्ती है उसका टाइपिंग टेस्ट की डेट और यहाँ पर जो है उसके दिशा निर्देश जो है जारी कर दिए गए हैं आरएसएम एसएसबी के ऑफिशियल वेबसाइट पर। साथ ही फ्रेंड्स, एक नोटिस और आया है आरएसएम एसएसबी एलडीसी का जो पीएच कैंडिडेट है, ठीक है, उनके दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है किस तरह से आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, टाइपिंग की डेट क्या है, वो भी इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं आरएसएम एसएससी एलडीसी भर्ती जो है इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा धरने प्रदर्शन भी हुए हैं। मैं क्योंकि आपको अपडेट देता रहा हूँ हर बार, ठीक है। और यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा छात्रों को बेसब्री से इंतजार भी है कि एलडीसी का जो टाइपिंग टेस्ट का डेट है वो कब जारी होगा। ठीक है, मैं काफ़ी वीडियो को एनालिसिस कर चुका हूँ, काफ़ी ज़्यादा छात्र इस चीज़ को लेकर सीरियस हैं। ठीक है, तो आज उनका यहाँ पर जो है फाइनली उनके लिए टाइपिंग टेस्ट की डेट जारी कर दी गई, साथ ही दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं। तो चलिएगा फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक आपने टेक्निकल हिंदी गुरु चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्रेंड्स जल्दी से कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें जैसे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप, मैं आरएसएम एसएसबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका हूँ, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड। और यहाँ पर जब आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करते हैं तो आपको देखने को मिलेगा एलडीसी एग्जाम 2018 अमेंडेड इंस्ट्रक्शन और पीएच कैंडिडेट है, उनका इंस्ट्रक्शन यहाँ पर जो है जारी हो गया है। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर है एलडीसी एग्जाम 2018 प्रेस नोट रिगार्डिंग सेकंड फेज एग्जाम एंड टाइपिंग इंस्ट्रक्शन। ठीक है, सेकंड फेज का जो एग्जाम है टाइपिंग टेस्ट का इंस्ट्रक्शन और डेट यहाँ पर जारी कर दी गई है। तो सबसे पहले हम इस नोटिस को डाउनलोड करते हैं, उसके बाद इस नोटिस को पीएच वाले कैंडिडेटों का देखेंगे। तो आपको इस पर क्लिक करके आपको पीडीएफ डाउनलोड कर लेनी है, डाउनलोड पर क्लिक करके। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर नोटिस डाउनलोड कर लिया है और आप देख सकते हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड, ठीक है, जयपुर, और आज की डेट का नोटिस है 23/7/2019। आप देख सकते हैं विज्ञप्ति जारी हुई है, इसको हम एक बार पढ़कर पूरा देख लेते हैं। ठीक है, 9 पेज की पीडीएफ फाइल है, एक बार पूरा इंस्ट्रक्शन भी देखेंगे और किस तरह का आपका टाइपिंग टेस्ट आएगा वो भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर पहले दिया है कि बोर्ड द्वारा लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2018 के द्वितीय चरण यानी फेज 2 की परीक्षा दिनांक 3/9/2019 से 2/6/9/2019 तक कंप्यूटर पर हिंदी एवं अंग्रेजी एवं टंकण गति की दक्षता परीक्षण ऑनलाइन आयोजित की जा रही है। ठीक है, तो देख सकते हैं आपकी जो सेकंड फेज है यानी कि टाइपिंग टेस्ट, उसकी यहाँ पर डेट दी हुई है 3/9/2019 से 6/9/2019 के बीच उनकी जो है टाइपिंग टेस्ट जो हिंदी और इंग्लिश में इनकी टंकण गति और दक्षता परीक्षण देखा जाएगा। ठीक है, इन पदों की भर्ती हेतु जारी विज्ञप्ति क्रमांक, यहाँ पर विज्ञप्ति क्रमांक दिया हुआ है पूरा। ठीक है, दिनांक 16 अप्रैल 2018 में टंकण गति एवं दक्षता परीक्षण परीक्षा हेतु अभ्यर्थी द्वारा स्वयं कंप्यूटर लाने हेतु निर्देशित किया गया था, परंतु व्यवहारिक दृष्टि एवं एक रूपता बनाए रखने की दृष्टि से अभ्यर्थियों को परीक्षा में बोर्ड द्वारा कंप्यूटर उपलब्ध कराया जाएगा, जिसकी एवज में बोर्ड द्वारा निर्धारित श्रेणीवार निम्नानुसार कंप्यूटर शुल्क लिया जाएगा। ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपको कंप्यूटर उपलब्ध कराया जाएगा और साथ ही उसका शुल्क भी लिया जाएगा। तो सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए एवं पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए अति पिछड़ा वर्ग के क्रीमी लेयर श्रेणी के अभ्यर्थियों के हेतु 450 रुपये यहाँ पर लिए जाएंगे। साथ ही राजस्थान के जो है अन्य पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग के नॉन क्रीमी लेयर से अभ्यर्थी जो है उनसे 350 रुपये लिए जाएंगे। राजस्थान के अनुसूचित यानी SC ST के जो छात्र हैं उनसे 250 रुपये यहाँ पर लिए जाएंगे। आगे बोला गया है कि अभ्यर्थी द्वारा उपरोक्त अनुसार कंप्यूटर शुल्क स्वयं की SSO ID पर उपलब्ध लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2018 के एडमिट कार्ड सेक्शन पर जाकर ऑनलाइन जमा कराया जा सकता है, जिसकी सूचना पृथक से दी जाएगी। शुल्क जमा नहीं कराने की स्थिति में अभ्यर्थी अपना ई प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं कर सकेंगे। तो देख सकते हैं जब तक आप यहाँ पर जो फीस है टाइपिंग टेस्ट की वो जमा नहीं कर देते हैं तब तक आपका जो टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड है वो जो है डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। आपको यहाँ बताया गया है एसओसू की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है आपको। उसके बाद यहाँ पर आपको कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती और लिपिक ग्रेड पर आपको क्लिक करना है, वहीं से एडमिट कार्ड के सेक्शन पर क्लिक करके आप फीस को सबमिट कीजिएगा। उसके बाद अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लीजिएगा, यानी कि फीस सबमिट होने से पहले जब तक आप जमा नहीं करेंगे फीस तब तक आपका एडमिट कार्ड जारी नहीं जो है डाउनलोड नहीं हो पाएगा।
उक्त ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश बोर्ड की आधारित वेबसाइट www.rsmssvrajasthan.gov.in पर उपलब्ध है। परीक्षा हेतु मॉक टेस्ट लिंक अलग से बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध कराया जाएगा, जिसका परीक्षा अभ्यर्थी आवश्यक रूप से ट्रायल कर लें। नवीनतम एवं उद्योग सूचना के लिए जारी वेबसाइट पर नियमित अवलोकन करते रहें। देखिए फ्रेंड्स, जिस तरह से टाइपिंग टेस्ट होगा उसका जो है मॉक टेस्ट लिंक जो है जैसे ही अभी जारी नहीं हुआ, जैसे ही इसका जारी हो जाता है तुरंत वीडियो में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। साथ ही बता दूंगा किस तरह से आपको मॉक टेस्ट लिंक को जो है देखना है, किस तरह से आपको ट्रायल लेनी होगी। ठीक है, आगे फ्रेंड्स यहाँ पर दिया है लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2018 के फेज सेकंड हिंदी एवं अंग्रेजी में टंकण गति एवं दक्षता परीक्षण परीक्षा के संबंध में दिशा निर्देश। ठीक है, तो दिशा निर्देश यहाँ पर दिए हैं, देख सकते हैं। जो दिशा निर्देश में बताया गया है कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो 3/9/2019 से 6/9/2019 के बीच करवाया जाएगा। ठीक है, और आगे फ्रेंड्स वही सब कुछ दिया है जो मैंने अभी आपको बताया था, लेकिन यहाँ पर कुछ और भी दिया है टेस्ट के बारे में। इस पर बोला गया कि अभ्यर्थी गति दक्षता परीक्षण परीक्षा प्रारंभ होने के निर्धारित समय से 1 घंटा 30 मिनट पहले यानी पूर्व परीक्षा स्थल पर अपनी उपस्थिति दें। यानी कि टाइपिंग टेस्ट जब भी होगा उसके 1.5 घंटे पहले आपको वहां पर पहुंचना होगा। उक्त परीक्षा हेतु मॉक टेस्ट लिंक का अलग से वेबसाइट पर उपलब्ध कराया जाएगा, जिसका अभ्यर्थियों को आवश्यक रूप से ट्रायल कर लें। उसके बाद यहाँ पर लिखा है कि लिपिक ग्रेड सेकंड परीक्षा के प्रथम फेज की उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को द्वितीय फेज टंकण दक्षता और कंप्यूटर आधारित परीक्षा के अंतर्गत 4 भागों में करवाई जाएगी। ठीक है, तो जो छात्र यहाँ पर एग्जाम में क्वालिफाई हुए थे फेज 1 में, उनको फेज 2 में बिठाया जाएगा। और यहाँ पर बोला गया है कि हिंदी टंकण गति परीक्षण 10 मिनट में आपका होगा, यानी कि 4 फेज में 4 भागों में इसका आपका टेस्ट करवाया जाएगा। जो 10 मिनट का आपका होगा हिंदी टंकण गति परीक्षण आपकी, यानी हिंदी की स्पीड देखी जाएगी, जो आपकी 25 नंबर की होंगे 10 मिनट के। अरेतन न्यूनतम नंबर आपको 9 नंबर लाने होंगे। इंग्लिश की स्पीड देखी जाएगी 10 मिनट 25 अंकों की, यहाँ पर भी आपको 9 अंक लाने होंगे। हिंदी की दक्षता परीक्षण देखा जाएगा, ये भी 10 मिनट का 25-25 अंक के होंगे दोनों, इंग्लिश और हिंदी के भी। इसमें भी 9 अंक न्यूनतम यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, तो ये तो आपका रहा इसका पूरा सिलेबस आप बोल सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर स्पीड टेस्ट के बारे में बताया गया है कि दोनों भाषाओं हिंदी और अंग्रेजी को प्रत्येक भाग में 25 अंकों का होगा, जिसमें प्रत्येक में 10 मिनट का समय दिया जाएगा। ठीक है, तो ये तो सभी कुछ नॉर्मल है। आगे यहाँ पर बोला गया है कि दोनों भाषाओं हिंदी और इंग्लिश के प्रश्न पत्र परिच्छेद पैराग्राफ के रूप में आपको दिया जाएगा। एक पैराग्राफ होगा, ठीक है, और जिसमें आपको परिच्छेद 500 शब्दों का होगा। ठीक है, जो आपको पैराग्राफ होगा इंग्लिश में वो आपको 500 शब्दों का होगा, और हिंदी में 400 शब्दों का पैराग्राफ होगा जो आपको लिखना है, जिसमें देखा जाएगा कि आपने कितना सही जो है किया है, उसमें क्या गलती है क्या गलती नहीं है। अगर आपका जो है फुल स्टॉप होता है इंग्लिश में, पॉइंट जैसे एक लगता है, कोई लाइन पूरी कंप्लीट होने के बाद जो पॉइंट फुल स्टॉप होता है, अगर आप ये भी नहीं लगाते तो भी आपका नंबर वहाँ पर काट दिया जाएगा। ठीक है, इस चीज़ का बहुत ध्यान रखें। अंग्रेजी में प्रत्येक सही शब्द पर 0.05 अंक निर्धारित हैं, और हिंदी पर आपके 0.0625 अंक निर्धारित होंगे। ठीक है, यानी एक शब्द सही होने पर इंग्लिश में इतने मार्क्स और हिंदी में एक शब्द सही होने पर इतने मार्क्स छात्रों को दिए जाएंगे। ठीक है, और उसके बाद और जब आप कोई गलत करते हैं, यानी कि अगर आप गलत उसमें लिख देते हैं तो उसके लिए कोई भी आपको अंक नहीं दिया जाएगा। ठीक है, गलत वर्ण शब्द या अंक लिखना, ठीक है, जिस तरह से वर्णों का शब्दों का अंक का छूटना, कोई छूट जाता है, वर्णों अंकों और शब्दों का या पंक्ति पुनरावृत्ति करना, विराम चिन्हों यथावत प्रयोग न करना, शब्द अंतराल में त्रुटि करना, अंग्रेजी कैपिटल स्मॉल लेटर में यथावत प्रयोग न करना, हिंदी में मात्राओं को यथावत प्रयोग न करना, मात्राओं को दी गई आवश्यकता आवृत्ति को देखने की नजर आती किंतु कंप्यूटर गलत बताता है केवल। ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से। और यहाँ पर आपका एफिशिएंसी टेस्ट दिया हुआ है MS वर्ड 2007 पर आपका ये करवाया जाएगा। जो आपका यहाँ पर उदाहरण के तौर पर आपको बता दूं, पैराग्राफ, पेगिंग, हेडर, फुटर, फ्रंट, बैकग्राउंड, टेबल, बॉर्डर, स्पेसिफिक, फाइंड, रिप्लेस, एक्सेट्रा। ठीक है, तो आपको ये सभी टेबल के संबंध में प्रश्न दिए जाएंगे। और उसके बाद यहाँ पर जो है 25 अंकों का होगा। ठीक है, ये 10 मिनट का ये भी होगा। इसमें आपको परीक्षा के दौरान कंप्यूटर में कट कॉपी पेस्ट यहाँ पर जो है इन सभी से कार्य करेगी। ठीक है, और साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं सभी कुछ वही है जो कुछ नॉर्मल है। कंप्यूटर कीबोर्ड का यहाँ पर जो है इन्होंने कीबोर्ड का यहाँ पर शेप दे दिया है, किस तरह का कीबोर्ड आपका होगा। ठीक है, इस तरह का कुछ कीबोर्ड है जो आपका यहाँ पर
एग्ज़ाम में होगा, ठीक है। ये कीबोर्ड दृष्टांत रूप है। इसे देव 010 फॉन्ट के अनुरूप चेक कर ले, ठीक है। आपका जो एग्ज़ाम होगा वो यहाँ पर जो है देवलाई 10 के अंतर्गत आपका होगा फॉन्ट पर, ठीक है। और यहाँ पर जो है देखिएगा आगे फ्रेंड्स बोला गया है, जो जो मेन चीज़ है वो मैं आपको बता देता हूँ। ज़्यादा कुछ आप इसको जो है पढ़ भी सकते हैं। आपको वहाँ पर किस तरह से लॉगिन करना है, तो आपको इस तरह का कुछ इंटरफेस होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने होगा, ठीक है। और यहाँ पर इस तरह का पैराग्राफ आपको दिया जाएगा, और वो पैराग्राफ आपको यहाँ पर टाइप करना होगा पूरा, ठीक है। और इस तरह का आपके सामने कुछ होगा, ठीक है। आपको पूरा लिखना है। और सभी छात्र ज़्यादा जानकारी के लिए इस नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए हम अगली नोटिफिकेशन की तरफ चलते हैं, जो पीएच छात्रों के लिए दिया गया है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने ये भी नोटिस ओपन कर लिया। आपकी आज की डेट में है 30/7/2019 संशोधित दिशा निर्देश। यहाँ देख सकते हैं बोर्ड द्वारा लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2018 के द्वितीय चरण फेज 2 की परीक्षा के संबंध में जारी विज्ञप्ति। यहाँ पर विज्ञप्ति संख्या पूरी दी हुई है। 23/7/2019 के दिशा निर्देशों को बिंदु जोड़ा जाता है। समस्त विशेष योग्यजन अभ्यर्थियों को इस परीक्षा के फेज सेकंड हिंदी एवं अंग्रेजी में टंकण गति एवं दक्षता परीक्षण में मुक्त रखा गया है। विशेष योग्यजन व्यक्तियों को उनके द्वारा फेज 1 के प्राप्त अंकों के आधार पर औसत अंक दिए जाएंगे। यानी कि इनको जो है कोई भी टाइपिंग टेस्ट नहीं करवाई जाएगी, और इनका जो है फेज 1 के आधार पर उनका औसत अंक उन्हें दिया जाएगा, ठीक है। तो सचिव के साइन यहाँ पर हो रहे हैं, देख सकते हैं। और कोई दिक्कत प्रॉब्लम हो एलडीसी भर्ती को लेकर या आरएसएम एसएसबी की कोई भी भर्ती को लेकर, तो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और वीडियो को लाइक नहीं करते फ्रेंड्स, आप बिल्कुल लाइक कीजिएगा।